हाय एवरीवन, वेलकम टू हेल्थ टॉक्स। फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगी एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में और साथ ही दूंगी कुछ इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट टिप्स एलर्जिक राइनाइटिस को मैनेज करने के लिए। तो फ्रेंड्स, आजकल जैसे कि हम देख रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज, वेदर चेंज की वजह से काफ़ी लोगों को एलर्जिक प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। साथ ही डस्ट एलर्जीज, इंक्रीज्ड पोल्यूशन या फिर पोलन ग्रेन्स या फिर ये ओवरऑल जो ग्लोबल वार्मिंग के सिम्टम्स हैं, इनकी वजह से एलर्जिक राइनाइटिस या एलर्जीज के केसेस बढ़ रहे हैं। राइट फ्रॉम छोटे बच्चों से लेके एडल्ट्स तक या एल्डरली पॉपुलेशन में भी एलर्जिक राइनाइटिस एक बहुत कॉमन इन्फेक्शन बन चुका है। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। मोस्ट कॉमन सिम्टम्स जो एलर्जिक राइनाइटिस में दिखते हैं वो है कंटिन्यूस छींके आना या फिर नाक में से कंटिन्यूस वाटरी फ्लूइड बहते रहना या फिर सिर दर्द होना या जो साइनसेस के एरियाज है वहाँ पे दर्द होना या फिर हेडेक होना या इवन कॉफ के सिम्टम्स जो होते हैं वो बहुत कॉमन है एलर्जिक राइनाइटिस के केसेस में। और कॉफ जो होता है वो मोस्टली ड्राई टाइप का कफ होता है, लेकिन कोई कोई पेशेंट्स में बलगम वाला कफ भी नज़र आ सकता है। ये सब सिम्टम्स काफ़ी कॉमन है एलर्जिक राइनाइटिस में और ये जो सिम्टम्स है वो आपके रोज़ के डेली वर्क को हैम्पर करते हैं और काफ़ी लोग इसी के वजह से आपका ऑफिस का वर्क या स्कूल का वर्क ढंग से नहीं कर पाते या अपने काम में कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते। इसका मेन रीज़न तो है कि आपकी इम्यूनिटी। सो मैनेजमेंट पार्ट में मैं बताऊंगी कि द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैनेजमेंट फॉर मेंटेनिंग योर इम्यूनिटी और फॉर अवॉइडिंग सच टाइप ऑफ एलर्जीज इज कि इनटेक ऑफ विटामिन सी। इस टॉपिक पे मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं आई बटन में दे देती हूँ। सो फ्रेंड्स, विटामिन सी का प्रॉपर इनटेक बहुत ज़रूरी है आपकी इम्यूनिटी को अच्छे से मेंटेन करने के लिए। नेक्स्ट कॉमन मैनेजमेंट में बताती हूँ कि आपको आपके जो माइंड में या बॉडी में जो स्ट्रेस लेवल्स है या जो टेंशन्स है उसको मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। इसका मैनेजमेंट है कि थ्रू एक्सरसाइज से आपके एंडोर्फिन्स जो हार्मोन्स होते हैं वो स्टिम्युलेट हो जाते हैं और उसके वजह से स्ट्रेस लेवल्स बॉडी में कम होते हैं। इसीलिए एंडोर्फिन्स को हैप्पी हार्मोन्स भी कहा जाता है। और इसका डायरेक्ट कनेक्शन ये है कि आपके बॉडी में जो स्ट्रेस लेवल बढ़ता है उसी के कारण आप एलर्जीज के लिए प्रोन हो जाते हैं। बिकॉज फ्रेंड्स, आजकल का जो एटमॉस्फियर है ये एटमॉस्फियर में सभी लोग एक्सपोज होते हैं, लेकिन सभी लोगों को एलर्जीज या एलर्जिक राइनाइटिस जैसे सिम्टम्स आए ये ज़रूरी नहीं। और यही रीज़न है कि जो आपके बॉडी में डिस्टर्बिंग फैक्टर पैदा होता है या प्रेजेंट होता है वो होता है जो आप स्ट्रेस माइंड या बॉडी लेवल पे लेते हैं। इसीलिए प्रॉपर रेगुलर एक्सरसाइज, मेडिटेशन, योगा ये बहुत ज़रूरी है इस तरीके की एलर्जीज को मैनेज करने के लिए। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप एलर्जिक राइनाइटिस के वार्निंग सिम्टम्स को इग्नोर करके उसे कोई भी टैबलेट या एंटीहिस्टामिनिक ड्रग लेके मैनेज करते हैं तो फ्रेंड्स, फॉर द टाइम बीइंग के लिए आपको रिलीफ मिल जाएगा, लेकिन उस ड्रग का डोज खत्म होते ही आपके सिम्टम्स फिर से रिपीट होने लगेंगे। और अगर आप इस मेडिकेशन को बहुत ही हैबिचुएट हो जाते हैं तो आगे जाके आपको एलर्जिक अस्थमा या अस्थमा की तकलीफ़ें जैसे कि सांस फूलना या रात में सांस लेने में तकलीफ होना या ठंड के मौसम में तकलीफ बढ़ जाना या बारिश के मौसम में तकलीफ बढ़ जाना, सांस लेने में या कफ की तकलीफ होना, ये कॉमन सिम्टम्स हो जाएंगे। और उसी के साथ जो कॉम्प्लिकेशंस आते हैं वो है कि आपको जो प्रॉपर पंप दिया जाता है वो भी आप हैबिचुएट हो सकते हैं। और इसीलिए एलर्जिक राइनाइटिस को प्रॉपरली मैनेज करना बहुत ज़रूरी है और इसीलिए होम्योपैथी का मेन रोल एलर्जीज या एलर्जिक राइनाइटिस को मैनेज करने में बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, होम्योपैथिक मेडिसिन ये आपके इनर टेंडेंसी पे एक्ट करते हैं और आपकी
जो रूट कॉज है कि आपको एलर्जीज क्यों हो रही है, या फिर जो मैंने बताया कि जो स्ट्रेस लेवल्स है उनको मैनेज करने के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। लेकिन उसके लिए एक प्रॉपर केस टेकिंग बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कोई कुछ कॉमन ड्रग्स होम्योपैथी में हैं, जैसे कि एलियम सेपा या सवाडीला या फिर एम्ब्रोसिया। ये ड्रग्स बहुत कॉमन है एलर्जिक राइनाइटिस को मैनेज करने के लिए। लेकिन ये ड्रग्स मैं सजेस्ट करूँगी कि आप पेशेंट्स खुद से ना लें, कोई भी प्रॉपर होम्योपैथिक फिजिशियन को कंसल्ट करें और फिर ही ये ड्रग्स का इस्तेमाल करें। So friends, this is it for today. Hope you liked the video and don't forget to like, share and subscribe Health Talks for more upcoming health related videos.